तो चलिए शुरू करते हैं। भरा लिया है, अभी चलते हैं। कोई डेस्टिनेशन एज सच है नहीं, हम लोग निकले हैं घूमने, जहाँ मर्जी होगा चले जाएंगे। न्यू टाउन के साइड जा रहे हैं, इतना पता है, बिकॉज़ वही एक रास्ता है जहाँ पे थोड़ा रास्ता अच्छा है। वही एक रास्ता है जहाँ पे रास्ता है बेसिकली, बाकी तो सब ऑफ रोडिंग ट्रैक है। गजब बेइज्जती है। यहाँ से हाईवे लेके जा सकते हैं, लेकिन मेरे को चाय पीना है, सुबह मत दूंगा मुँह पे जाऊँगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Is there any point of giving speed breaker over here? ये इतना टूटा रोड में कौन कैसे स्पीड में चला लेगा यार? कैसे स्पीड में चलाएगा कोई? पूरा ही तो रोड टूटा हुआ है। इट्स जस्ट लाइक ऑफ रोडिंग ट्रैक, एंड उसके बाद भी इधर स्पीड ब्रेकर्स। वाह, बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। हम चले वहाँ गुनगुनाती राह में, धड़कने भी तेज है, वो क्या करे वक्त है। अरे कहाँ जा रहे हो? लेफ्ट में आ ही जा रहे। सॉरी फॉर माई लैंग्वेज बॉयज। ये फंस गया सी। What's wrong with this guy number plate? P26613, बस और कुछ विजिबिलिटी नहीं है। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। ओए अंकल, ओए अंकल। नाइस। अंकल अचानक से क्यों पता नहीं जोश में आ गए। नॉर्मली जा रहे थे, अचानक से जोश में आ गए। जोश में आ रहे हो, बहुत अच्छा है, होश मत खोना यार। सी द कंडीशन। ये रोड है, कहीं से भी आपको लग रहा है ये मेन रोड है? अरे भाई, they also can't do anything. See, yo bhai, yo bro. तुमसे ना हो पाएगा भाई लद्दाख का रोड भी शायद इससे अच्छा है भाई। अरे भाई जाने दे भाई, सॉकर का मत। अरे नो अब्यूसिव लैंग्वेजेस। अरे भाई भाई भाई, ओफ क्या रोड है, माशाल्लाह क्या रोड है। 6 साल मॉस्को, पैसा बर्बाद बहन चोद। ये रोड लेना ही सही नहीं हुआ भाई। मैं थोड़ा घूम के आ जाता, मेरे को एक चाय तो पीना था उस एक ढाबा का, घूम के आ जाता यार, इससे बेटर होता, मैं जल्दी हो जाता। वो भी वैसे भी टूटा हुआ ही रोड है, लेकिन इससे तो अच्छा ही है, कई गुना अच्छा। कोई तरीका है भीख मांगने का? सो मच ऑफ ट्रैफिक। अरे भाई इसका तो मिरर ही बंद है, ये देख कैसे रहा है। A few inches later. फिर से जैम, फिर से जैम, फिर से जैम, जैम ही जैम, जैम ही जैम।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो। Sorry uncle for taking you to place. Bro is enjoying music in his car. That's good. Everyone is enjoying. Everyone should enjoy. Oh. Hello. Oi. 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 बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। Content guys. ये कोई तरीका है भीख मांगने का? चले जाओ तुम बाबा। Holy Mother of God. ब्रो मेरे को मत ठोकना, जैसे अंकल को ठोका मेरे को मत ठोकना। गजब बेइज्जती है। आए, इतना जाम क्यों है भाई? ओह एट 6:25। सो बेसिकली द थिंग इज अभी ऑफिस टाइम है, अभी मेरे को जाम मिलना ही है। अरे अंकल जी जाने देना, जाने देना। This one? No, the next one. This one. Right here. आज तक मेरे को समझ में नहीं आया इसका सिग्नल है कहाँ पे। हम लोग कहाँ पे सिग्नल देखेंगे? मैं यहाँ पे एटलीस्ट 10-20 टाइम्स आ चुका हूँ, आज तक मेरे को पता नहीं चला कि सिग्नल हम लोग यहाँ सीधा देखे कहाँ पे। आप लोग देख लो गाइस, कोई सिग्नल नहीं है। मैं जूम करके भी दिखा दूँगा, कोई सिग्नल नहीं है यहाँ पे। वो जो आपको सामने दिख रहा है दैट इज़ फॉर द पेडेस्ट्रियन। छूतिया, तू हेलमेट को हिट क्यों कर रहा है? You are hitting my helmet constantly like tung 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 tung, like tung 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 tung. गजब बेइज्जती है। भाई चलो लेट्स गो गाइस। Sorry for my mistake. For my mistake. उसने फुटपाथ पे उठा दिया गाइस। उसने फुटपाथ पे उठा दिया गाइस। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। तुम तो बहुत हेवी ड्राइवर। नाइस। वी आर श्योर अभी और थोड़ा सा ही बाकी है। जस्ट यहाँ से हम लोग को लेना है लेफ्ट। मैक्सी का वक्त नहीं है क्या? मैक्सी का
मैट्रिका? मैकडी हाँ क्या मैकडी? यहाँ पर वॉक अवे नहीं है क्या? नहीं है कहीं पे तो है, नहीं पता, कोलकाता में है। झूठ बोल रहा है। सही की जगह पर तो दो जगह तीन जगह उन्होंने खोल कर रखा है। मैगडी ऐसे है लेकिन हमारे कोलकाता में है। हाँ मैगडी, यू आर टॉकिंग अबाउट मैकडॉनल्ड्स। हाँ? बहुत सारा है भाई। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? चलो गाइस, वी रीच्ड आवर डेस्टिनेशन। आज क्राउड थोड़ा कम है। See, look at the view guys. Nice. Isn't it worth it? To leave the place, right? Bye bye. See you again soon. चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? ये फंस गया सीएम। What the hell they were doing? चलो बस स्टैंड भी नहीं छोड़ रहे अब। वाइस ये देखो ताजमहल, सस्ता कॉपी है भाई। देखो मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। अरे काका, अरे काका, बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। थोड़ा सा लेफ्ट चले जाओ तो मैं निकल सकता हूँ। Can I go? Can I go? Yes, I can. My GoPro is going to shut very soon. I don't know how much I will be able to capture. Sorry. I can hear the siren of an ambulance. That's bad. Ah, shit, man. He's stopping me in the middle of the road. Why the girl is looking at me like that? That's pretty uncomfortable. झूठ बोल रहा है। Neither I am getting space. Ah, I got it. That girl was damn cute, by the way. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? ओए होए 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 होए, कहाँ उड़ के जाओगे?
बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। Oh, mother of God! I can spot a Range Rover Sports. भाई बहुत धीरे से मैं लेफ्ट से जाऊंगा क्योंकि इसका एक स्क्रैच यू गाइस नो क्या हो सकता है उसमें अगर मैंने एक स्क्रैच मार दिया तो। को शेड ठोक दीजिए, महाकाल का धमाकेदार शेड ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ।